प्ले स्टोर पे साउंड एम्पलीफायर नाम का एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसे गूगल ने तो बनाया था किसी और पर्पस से, पर आज के डेट में काफी लोग इसे एक स्पाई एप्लीकेशन की तरह यूज करते हैं, जिसमें आपको एक वायरलेस ईयरफोन अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट करना है और ऐप को एक्टिव करके अपने फोन को वहां धीरे से रख देना है जिनकी बातें आप सुनना चाहते हैं, और दूसरे रूम में होकर भी आप लाइव उनकी सारी बातें अपने ईयरफोन पे सुन सकते हैं। यहाँ आपको नॉइस रिडक्शन का भी फीचर मिल जाता है। और एक्चुअल में ये एप्लीकेशन गूगल ने हियरिंग प्रॉब्लम वाले लोगों के लिए डेवलप किया था ताकि वो रियल टाइम में सामने वाले की बातों को क्लियरली सुन सके।